आज हमारे पास एक माइक्रोवेव आ रखा है जिसको ऑन करते ही एसी फ्यूज जल जाता है। ठीक है, तो हमने इसे सीरीज़ में लगा के चेक किया तो हमारा बल्ब भी ग्लो कर रहा था, तो कहीं शॉर्टिंग थी। तो ये जो माइक्रोवेव है ये वर्लपूल का है। ठीक है, तो हमने क्या किया, इसके सारे थारिस्टर वगैरह चीज़ वगैरह जो होती हैं वो चेक की, वहाँ पे कंटिन्यूटी ओके थी, ट्रांसफार्मर की कंटिन्यूटी ओके थी। जब हमने इसका कैपेसिटर खोला तो उसकी टेस्टिंग की तो उसका कैपेसिटर शॉर्ट पाया, तो जिसके कारण कि हमें कैपेसिटर शॉर्ट पाया तो हमने इसका डायोड भी चेंज कर दिया, क्योंकि क्या होता है कि कई बार शॉर्ट होने का लीकेज वगैरह भी हो जाता है डायोड, तो जिसके कारण